अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे और आपके बर्ड भी अच्छे से होंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो मेरा इस हवाले से है। कुछ मेरे दोस्त ऐसे हैं जो नए नए इस फील्ड में आए हैं, तो उनके पास जो है ना अभी तक ब्रीड बिल्कुल भी नहीं आई। तो दोस्तों, उसकी सबसे बड़ी वजह मैं आपको बताता हूँ कि जो हमारे नए फैंसियर हजरात होते हैं वो पट्ठे बहुत कम लेते हैं। वो इस वजह से कि वो जब बर्ड को देखते हैं वो कहते हैं ये तो बहुत ज़्यादा छोटा है, तो इस वजह से वो ना उसको रखने से इनकार कर देते हैं, या उनको लेते नहीं हैं, या उनको पसंद नहीं आती। तो दोस्तों, ये सबसे बड़ी गलती वो लोग करते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि जब भी आप अपना शौक़ स्टार्ट करें तो शौक़ स्टार्ट करने से पहले आप पट्ठे परचेज़ करें, ताकि अगर आपका कोई जानने वाला है जिसके पास बैक एंड हिस्ट्री पड़ी हुई है पट्ठों की, तो आप पट्ठे उससे परचेज़ करें। तो जब आप पट्ठे परचेज़ करेंगे, उनको अपनी हिसाब से डाइट देंगे, अपने पास रखेंगे, उनकी कोई 6-7 माह केयर करेंगे, तो वो आपकी जगह पे काफ़ी माहौल में एडजस्ट हो जाएंगे। उससे दोस्तों आपको दो फ़ायदे होंगे। पहला फ़ायदा आपको ये होगा कि वो पट्ठे जब आपके पास बड़े हो जाएंगे, ब्रीड पे आने तक वो आपके माहौल में बहुत अच्छी तरह एडजस्ट हो जाएंगे और आपको भी अच्छे से जान पहचान कर लेंगे। तो उससे आपके बर्ड जो हैं वो बेफिक्र होकर अपने माहौल को बहुत ज़्यादा इंजॉय करेंगे और अपने से ही बगैर किसी विटामिन, बगैर किसी चीज़ों के जो है ना आपको वो ब्रीड देंगे इंशाल्लाह, और अच्छी ब्रीड देंगे। तो दोस्तों, दूसरी बात यह है कि आप पट्ठों को जो मेहनत करते हैं, जो उनको खिलाते पिलाते हैं, आपका जब वो बर्ड बड़ा हो जाता है तो वो सारी चीज़ें अपने वही बच्चों को खिलाता है, जिसकी वजह से आपके पास जो प्रोडक्शन निकलती है वो बहुत ज़्यादा अच्छी निकलती है। तो दोस्तों, हम लोग क्या करते हैं, ज़्यादातर हम यही कहते हैं कि हमें पेयर वो चाहिए जो अंडे बच्चे देता हो। तो दोस्तों, हम क्या करते हैं, उनसे बड़ा पेयर ले आते हैं और बड़ा पेयर वो हमें वही देता है जिसमें कोई ना कोई फॉल्ट होगा। कोई हो सकता है कि आपका अपना जानने वाला हो तो आपको अच्छा पेयर दे सकता है, नहीं तो ज़्यादातर जो वो पेयर देंगे वो वही देगा जो उसमें कोई ना कोई मसला होगा या वो फर्टाइल नहीं होगा। तो दोस्तों, बर्ड में जो फर्टिलिटी है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए दोस्तों, आप जिससे भी बर्ड ख़रीदें वो आपका जानने वाला हो तो ज़्यादा बेहतर है। मैं फिर से आपको कहता चलूँगा कि जब भी आप इस काम में नए आएँ तो आप कोशिश करें पट्ठों से स्टार्ट करें, ताकि आपका एक्सपीरियंस जो है ना अच्छा हो। क्योंकि पट्ठे जो है वो उनको आप केयर भी ज़्यादा करेंगे, आपकी तवज्जो भी उनकी तरफ ज़्यादा होगी, तो आप इस काम को और अच्छे से सीख सकेंगे। तो दोस्तों, आप YouTube पे जो मर्ज़ी वीडियो निकाल के देख लें, जो मर्ज़ी आप करके देख लें। रेडी टू ब्रीड भी लोग पेयर कहते हैं, आप रेडी टू ब्रीड भी ना लें। मैं ये नहीं कहता कि आप बिल्कुल ही ना लें। अगर आपका अपना जानने वाला कोई है तो आप उससे परचेज़ कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप कोशिश किया करें पट्ठे ही परचेज़ करें। पट्ठे परचेज़ करके आप अपने पास उनको बड़ा करें और फिर उनसे इंशाल्लाह ब्रीड लें। आपके पास ब्रीड जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छी आएगी। तो दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी बात थी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है, और हो सकता है कुछ मेरे भाई अब इस बात को गौर व फिक्र करें और पट्टे परचेज़ करें। अभी जो सीज़न चल